हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाइए ताकि हमारी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए, आज की वीडियो में हम बताएंगे कि आप सर्दी जुकाम और कफ से कैसे राहत पाएंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो आज हम आपको बता दें कि आप सबसे पहले अपने घर में देखिए कि कहीं कोने पर तुलसी का पेड़ लगा है। उस तुलसी के पेड़ की 5-6 पत्ती तोड़ लीजिए और उन 5-6 पत्तियों को ले जाकर आप चाय बनाइए। उस पर 6 पत्तियां डाल दीजिए और उसमें थोड़ी सी अदरक डाल दीजिए, थोड़ी सी काली मिर्च और थोड़ी सी चाय पत्ती और कम से कम एक से 1.5 गिलास पानी, और उसको आप बनाइए। लेकिन उस पर दूध मत मिलाइए। दूध मिलाने से क्या होता है कि उसमें खांसी जो आती है ना, खांसी बुखार, वो नहीं ठीक होती और उसको बढ़ावा देता है। तो अब दूध को मत मिलाइए चाय में, काली चाय बनाकर पीजिए ताकि मैं गारंटी के साथ कहता हूँ कि आपको सिर्फ चाय पीते ही पीते आराम मिल जाएगा। तो चलिए, आज का वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं। हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।